हेलो गाइस, हमारे पास नया बबासीर आया है। देखो रिपेयरिंग करने के लिए एप्पल का है, वो भी देख सकते हैं। ये देखो एकदम टकाटक। और ये लगेगा इसको रिपेयर करने के लिए। हेलो गाइस, ये देखो ये हमने इसको खोल दिया, ये खुल गया। हेलो गाइस, अभी हम सोल्डिंग मार के इसका डिस्कनेक्ट कर रहे हैं। ये देखो गाइस, हमने इसका कनेक्टर निकाल दिया है। ये देखो। हेलो गाइस, हम देखो इसकी बैटरी निकाल रहे हैं। ये देखो, ये इसकी बैटरी निकल रही है। देखो इसकी नई ओरिजिनल बैटरी है। बैटरी बंद कर। हेलो गाइस, हमने ये बना दिया है। देखो ऐसा दिखता है ये। थैंक यू वीडियो।